घाटी एक्सप्लोर करते हुए मैं और मेरे पापा पहुंच गए वशिष्ठ टेम्पल। वशिष्ठ टेम्पल वो जगह है जहाँ पे गुरु वशिष्ठ ने बहुत सालों तक तपस्या की थी और लॉर्ड शिवा को प्रसन्न किया था। यहाँ आपको लॉर्ड शिवा की बहुत बड़ी सी टेम्पल देखने को मिल जाएगी। हम वशिष्ठ टेम्पल एक्सप्लोर कर ही रहे थे कि उतने में हमें बड़े प्यारे से बंदर दिख गए, और वो भी बहुत सारे झुंड में। बंदरों को देख के पता नहीं मेरे पापा को क्या सूझा कि उन्होंने बंदरों को पॉपकॉर्न खिलाने की एक असफल सी कोशिश की और उनको बहुत बुरी तरह रिजेक्शन मिला। उसके बाद हम एक्सप्लोर करते करते घूम ही रहे थे कि पापा को अचानक से पोज देके फोटो खिंचवाने का बड़ा मन किया। मैंने उनके कुछ बहुत बढ़िया से पिक्स निकाले एंड गेस व्हाट, उन्होंने मेरे कुछ इस तरह पिक्स निकाले। बट एनीवेज, फिर हम घूमते घूमते थोड़ा और टहले, पहाड़ों के मजे लिए, वादियों के मजे लिए, थोड़ा खाया पिया और फिर अपनी जर्नी यही तक समाप्त किया।